दूसरे नीचे का रात। जी सर, क्या है पूरा मामला? कल दिनांक 5/12/2021 को प्रभारी निरीक्षक श्री एच.एन. सिंह के कुशल नेतृत्व में थाना पुलिस द्वारा टावर थरा के पास से सायं 6 बजे 3 शातिर किस्म के अपराधियों को गिरफ्तार किया गया था, जिनके कब्जे से दिनांक 24/11/2021 को तहसील तराई से चोरी हुई मोटरसाइकिल बरामद हुई तथा निशानदेही पर अन्य 2 मोटरसाइकिल और 2 स्कूटी और बरामद हुई। अभियुक्त के कब्जे से एक तमंचा व एक कारतूस तथा एक चाकू भी बरामद किया गया। अपराधियों का पूर्व में आपराधिक इतिहास कुछ? हाँ, इनके आपराधिक इतिहास जानकारी की जा रही है। शातिर किस्म में चूँकि 5 हैं, इनमें से एक मोटरसाइकिल कनेक्ट हो गई है जो यमुनानगर की चोरी की है और बाकी और पूछताछ करने का प्रयास किए जा रहे हैं और आपराधिक इतिहास ज्ञात करने में कोशिश की जा रही है।